Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good. That's our coach, Mr. Vijay Katoch, जो आगे भाग जाते हैं अपने डॉग के साथ, हमें पीछे भूल के. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make और अभी आप हमारा ट्रांसफॉर्मेशन देखोगे कल ही. आज एक्सरसाइज किए, कल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा. हाँ, क्योंकि कल हम नहीं कर पाएंगे एक्सरसाइज. और ये हेमंत जी हैं, इन्होंने भी करी है आज पहली बार टर्टल डेन एक्सरसाइज. और कैसा लग रहा है सर आपको? लगता है, बहुत मजे आते हैं हमें. आपको लग रहा है आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगी यहाँ? हमें लग रहा है हमारी जल्दी ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगी. हम कुछ तो बन जा ही जाएंगे. हमारे को भी लगता है हमारी जल्दी ट्रांसफर हो जाएगी कहीं पे. Okay, what's up everyone? It's a fine Sunday morning and आज मुझे नहाते हुए आइडिया है कि आज I would try to do a daily vlog kind of a thing. So मेरा aim is, for everyone who knows me, I am really infamous for having the longest turnaround time. मैं videos बनाता हूँ, it's all in my hard disk, but I barely get a chance to upload this. So मैंने आज सोचा है, we are planning to go somewhere. तो क्यों ना आज का vlog बनाऊँ मैं? Let me just document it. And yes, I am staying in Turtle Den. For those who have not seen this, here's a link. I made another gorgeous video of this place. And this time, in Turtle Den, हम कई बार आ चुके हैं, but this time we are staying in a very special room called the Rock Room. Or let me just show you. And let me see what Hemant and Arushi are doing. We are supposed to leave, but I think they're still getting ready. So let's see. Okay, so this is our Rock Room. It's a little messy. Abhi we have this rock just protruding inside the room. बहुत cozy feeling आती है, बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे. And common room के साथ flying, and then there's this another room here. And if you go down, ये कहाँ है आरुषि और हेमंत, by the way? There's a kitchen and a washroom नीचे. Guys, चलना नहीं है क्या? Guys, I'm doing a daily vlog. मैं चाहता हूँ, मैं सोच रहा हूँ मैं आज ही सोने से पहले से अपलोड करके सोऊंगा. बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया. Shut up, leave, we are coming. Leave. अच्छा, ये तो बता दे आरुषि, आज का क्या प्लान है हमारा? आज का प्लान है कि हम पिशाचर वाटरफॉल जा रहे हैं. पिशाचर? हाँ. I think the name is Parsha. पारशा, right. हम एक नया नेम प्रपोज कर रहे हैं. Okay. Which we think is better. क्या कर रहे हो तुम दोनों ये? मिरर नहीं है. हम ऐसे लगाते हैं, जैसे आपको लगाना चाहिए फाउंडेशन. गाइस, हमें कितनी देर लगेगी? तुम कब से स्किन केयर कर रहे हो? स्किन केयर था, अब मेकअप है. A few moments later. What's up? आरुषि हो गई है रेडी. तो सुबह से अपनी जो भी चीज यूज कर रहा है वो वहीं छोड़ रहा है. मैं और एमी अपनी कोई भी चीज यूज करते उसे वापस अपनी जगह पे रखते. तेरी सुबह से सारी चीजें आई एम डूइंग दैट. इसको हम कट कर देंगे. और ये हमारे पास एक और कैमरामैन है, अपना फ्यूजी लेके आए हैं. हम ऐसे करेंगे, ऐसे ऐसे. ओहो, पीटर मैकेनन. ओहो, वाओ. 1 second of appreciation for Arushi's makeup. ये छोटा सा रास्ता टर्टल डेन जाने के लिए. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. और हम हेजल के साथ जा रहे हैं यार, फॉरएवर कंपनी, फॉर अ हाइक. पल्लवी, आप भी पहली बार आ रहे हो यहाँ पे? फर्स्ट टाइम. ऑसम.
लिटरली जिया की हाँ जी, स्मार्ट बॉय। Oh yes. Enjoying the hike? बहुत Hazel? बढ़िया। कितना और चलना है लेकिन। बस जी मेरे बेबी। बस 10 मिनट माता की चढ़ाई 10 मिनट और। हेलो नमस्ते नमस्ते हेजल यहाँ से कितना आगे और जाना है? हैं? कितना आगे और जाना है? हिजल टेल देख रही है हिजल टेल देम बता दो सर। अजी तू तो बिल्कुल थकी हुई नहीं लग रही। मैं नहीं थकी ओहो। बड़ा मुश्किल है भाई। ट्रेनिंग इन प्रोग्रेस। बच्चे को रखना बड़ा मुश्किल। बहुत मुश्किल है। बहुत मुश्किल। That's the first view of the waterfall. Wow, जी। And I think हमें शायद 15-20 minutes लगे होंगे सिर्फ स्टेयर्स चढ़ने में, ये भी ज़्यादा, बट सिंपल स्टेयर्स एंड काफ़ी सही स्पॉट है, बहुत अच्छा हुआ। ये देखो, अब इतना प्यार अपनी बीवी से रिबू भाई का, अपनी जान खतरे में डाल के, और हमारी आरुषि जी यहाँ पोज मारते हुए। पोज ऐसे बनता भी है बिकॉज वी आर एट पाशा वाटरफॉल, ब्यूटीफुल वाटरफॉल। इसके बाद कोई फोटो अच्छी लगे। हो गया मेरे को पति टेंशन हो गई है। चलो गुड जॉब पति जी। देखो कितनी अच्छी फोटोज आई हैं। विजय किंडर जॉय दे रहा है, आधी से ज्यादा तो खुद खा ली। हाँ अच्छी है ना विजय? इस आदमी को ये बच्चों का खाना चुराता है। विजय बच्चों से कौन टॉफी खींचता है यार? जी आपके तो किंडर जॉय इन्होंने ही खा ली। क्या स्पॉट है। बहुत मजे आए हमें तो। Now we are in ओल्ड मनाली और हम आगे अपने रिवर। हाँ हाँ वासी ले लो तुम। यहाँ की बेकरी बहुत अच्छी है ना अरुण, यहाँ पे क्या अच्छा मिलता है? हम यहाँ पे कितनी बार आ चुके हैं। मैं वो सब खाना छोड़ चुकी हूँ सर, बट यहाँ चीज केक बहुत अच्छा मिलता है, यहाँ सिनेमन रोल बहुत अच्छा मिलता है, यहाँ croissant अच्छा मिलता है। हेलो एक मिनट बाबू बाबू कैसा है? सैलेड भी मिल गया मुझे। बट तू आज तो चिकन खाना, सैलेड मेरे लिए छोड़ दे। मैं कब से सैलेड खाने का मन था। तो सैलेड ऑर्डर करती ना, चिकन की कर। हाँ फ्राइज। ओके फ्राइज मेरे। देखा वेज होने का कुछ तो फायदा होता है। ये क्या है कि अब यहाँ पे शुरू हो गया बारिश, हमारा डिलन जाने का प्लान तो हो गया कैंसिल। बट अभी हमें मिल गया बहुत ही अमेजिंग मसाला चाय। मसाला बहुत अमेजिंग। बट लुक एट माय कॉफी गाइस। क्या क्या पैक करा लिया तुमने? क्या क्या पैक करा लिया? हमने कराएंगे कुका। सो द टेक्निक इज पेमेंट ज्यादा करो, फिर उसको बोलो अरे भैया गलती से ज्यादा पैसे दे ओहो दिए, अब कुकीज लेने पड़ेंगे। और सामान लेना पड़ेगा। ओके क्या करें, हम सीख तो रहे लाइफ हैं। में थे। बहुत ही अच्छा सीख लिया बस। पर हमें लाइफ भी तो जीनी है, हम क्या करें यार। यार अब हमें डिलन जाने की तो जरूरत नहीं है। नो सो आर वी हेडिंग बैक? डू यू वांट टू गो फॉर अ वॉक नाउ? चलना है वॉक पे? हाँ हाँ शॉपिंग करनी है। लेग्स में पेन है, नहीं शॉपिंग तो नहीं करनी, पर एक वॉक कराते हैं, ठीक थोड़ा है। डाइजेस्ट हो जाएगा। ठीक है। करेगी यार शॉपिंग?
मन तो कर रहा है, मन तो कर रहा है। अरे खरीद ले यार, खरीद ले यार। एंड यहाँ पे हम अपना करेंगे डे एंड। यहाँ पे चल गई है बॉन फायर। व्हाट्सअप? क्या बकवास है ये?